ओए जादुई पेड़, मेरे पीछे भेड़िया पड़ा है, तो मुझे बचा लेना। ओए जादुई पेड़, मेरे पीछे भेड़िया पड़ा है, वो आज मुझे मार देगा, तू मुझे बचा ले। जादुई पेड़, आज वो भेड़िया सबको मार रहा है, वो मेरे पीछे भी पड़ा है, वो मुझे भी मार देगा, तू मुझे बचा लेना, प्लीज प्लीज प्लीज। ओए टूनी, मैं तुझे तभी बचाऊंगा जब तू इस वीडियो को लाइक करवाएगी, चैनल को सब्सक्राइब करवाएगी। मेरी प्यारे दोस्तों, वो भेड़िया आ रहा है, वो मुझे मार देगा, मुझे बचा लो, कर दो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। ओए जादुई पेड़, आज मुझे कुछ नहीं मिला खाने को, इसलिए मैं आज तेरे पेड़ पर लगे हुए फल खाऊंगा। ओए भेड़िए, अगर तूने एक भी कदम बढ़ाया तो मैं तुझे बकरी बना दूंगा। ओए क्या कहा, बकरी? अगर हिम्मत है ना जादुई पेड़, तो बना के दिखा फिर।